दोस्तों, WHO ने मेडिकल अलर्ट जारी किया है, जो कि बताया गया है कि जो मेडेन फार्मा लिमिटेड की 4 दवाइयां हैं वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो रही हैं। उन्होंने बताया है कि जो रोमेथाजाइन ओरल सॉल्यूशन, ओफेक्सामेलिन बेबी कफ सिरप, मेकॉफ बेबी कफ सिरप, मैक्रिप एन कोल्ड कफ सिरप, ये 4 जो दवाइयाँ हैं ये स्वास्थ्य के लिए खतरनाक बताया जा रहा है। दोस्तों, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि DGI ने जब इसको परमिशन दिया तब कहाँ ये लोग थे? ऐसे ही परमिशन दे देते हैं और जब पेशेंट को या आदमी को नुकसान होने लगता है तो ये लोग अपना अलर्ट जारी करते हैं। ये अच्छी बात नहीं है, गलत है।